सुंदरवन का नाम सुनकर भी आपके मन में अगर भारत का कोई दूसरा सबसे बड़ा और सुंदर जंगल याद आता है तो आप गलत हो, क्योंकि आज आप इस जंगल की कुछ डरावनी बातें भी जानोगे। दरअसल सुंदरवन भारत का ऐसा खौफनाक जंगल है जिसमें अगर आप एक बार चले गए तो उस जंगल से आपका लाश भी मिल पाना मुश्किल है, क्योंकि यह जंगल बहुत ही घना है और यहाँ कई बड़ी नदियों का संगम है। इसी जंगल में डेंजरस रॉयल बंगाल टाइगर पाए जाते हैं जो आपको पल भर में मौत के घाट उतारने में सक्षम है, और यहाँ की नदियों में भारत की सबसे खतरनाक मगरमच्छ पाए जाते हैं। वही सुंदरवन के दलदल से बाहर आने की तो कोई सोच भी नहीं सकता। इस जंगल में बहुत से अलग अलग जानवर पाए जाते हैं और यहाँ से कई डरावनी आवाजें भी आती है। इस जंगल में अगर कभी घूमने का मन करे तो बिना तैयारी के बिल्कुल मत जाना।